रहेगा। अरे याद रहेगा कि नहीं रहेगा, एक बार कुछ तो बताओ। क्या हो गया तुम्हें? क्यों नहीं बोल रहे हो? ऐसे मुझे लग रहा है कि जैसे सारे बच्चे सदमे में हैं। सर अब होगा तगड़ा वाला कमबैक। झुक के रहना पड़ेगा मेरे आगे, क्योंकि मैं अपने में खुद हीरो हूँ। हाँ होगा बेटा, तगड़ा वाला कमबैक होगा। बुक खोल के बैठ, नोटबुक लेके बैठ, तब जाके कमबैक होगा। ऐसे मोबाइल देखने से हाँ ऑरेंज सर आ गए, तब नहीं होगा कमबैक। गजब बेइज्जती है।